यह लड़का मछली पकड़ने के लिए पहले तो 4 नारियल को लाता है और फिर उसमें छेद करके सारा पानी निकाल कर पी जाता है। उसके बाद इस छेद के अंदर कुछ मछली के दाने और चावल को डाल देता है और फिर चारों नारियल को पानी के बीच में ले जाकर के डाल देता है। फिर जब 1 घंटे बाद यह लड़का नारियल को पानी से बाहर निकालता है तो इसमें से कुछ ऐसी चीज निकलती है जिसे देखने के बाद आप भी हैरान हो जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले आपके प्यारे फोन की कसम वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फोन का सवाल है भाई तो कोई रिस्क मत लेना, बस एक क्लिक ही तो करना है। दोस्तों जब इस नारियल को पानी से बाहर निकाला जाता है तो नारियल के अंदर से बहुत सारी मछलियाँ निकलती है जिसे देखकर यह लड़का काफी ज्यादा खुश हो जाता है।